अगर आप सूखी खांसी, जिसको कि हम ड्राई कॉफ की प्रॉब्लम भी कहते हैं, उससे बहुत परेशान हैं, सूखी खांसी मतलब कि खांसी के साथ बलगम नहीं आ रहा है, हमारे पास एक्यूप्रेशर में एक सिंगल पॉइंट ट्रीटमेंट है LU10 के नाम से। लंग मेरिडियन का 10th पॉइंट हमें इंडेक्स फिंगर में मिलेगा टुवर्ड्स थंब, जहां मैंने ये डॉट लगाया है। प्रोब से 2 से 3 बार आप यहाँ पर प्रेशर दीजिए और बियोल मैग्नेट का वाइट वाला पार्ट आपको स्किन पर टच करा देना है, लेफ्ट में भी और राइट में भी। आपकी जो ड्राई कॉफ की प्रॉब्लम है उससे आपको रिलीफ मिलेगा। अगर आप मैग्नेट्स ऑर्डर करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप वहां जाकर इन्हें ऑर्डर कर सकते हैं।